So this guy claims कि ये जब आवाज निकालते तो कब्बे सारे आ जाएंगे। आ जाते हैं? जी सर। बुला के दिखाओ चलो। आसमान दिखा दे, पूरा खाली है पहले। अच्छा, ये देखें जी, आसमान देखिए खाली है, कुछ भी नहीं है। और हाँ, यार ये क्या मजाक है? ये क्या चक्कर क्या है? बस मेरे को शौक है काफी किस चीज का? कौवों से बातें करने का, बुलाने का। अभी फिर बुलाओ जी।